मैं आरिफ, हम पहले मिल चुके हैं एक दफ़ा। मैं फातिमा का होने वाला मंगेतर। आप और फातिमा शायद एक मेडिकल कैंप में साथ में गए। यस या वी वर देयर। काफ़ी टाइम स्पेंड किया वहाँ। हाँ, पेशेंट्स के साथ एक दूसरे के साथ भी काफ़ी टाइम स्पेंड। हाँ आजकल नजर नहीं आ रही फातिमा, जब से लंच साथ में हुआ ही नहीं। कुछ दिन पहले उसने मुझे बताया कि आप दोनों की किस हो गई। किसी कंक्लूजन पे आने से पहले मुझे लगा एक दफ़ा आपसे पूछ लूँगी, अगर कुछ सीरियस तो नहीं। श्योर, गो अहेड।